नाजरीन, आज मैं आपको बहुत ही आसान 5 मिनट में तैयार हो जाने वाले आलू बैंगन सिखाऊंगी जो प्रेशर कुकर में हम बनाएंगे। तो इसके लिए मैं इस्तेमाल करूंगी मीडियम साइज़ के 2 बैंगन और तकरीबन मीडियम साइज़ के ही आलू 2 अदद। थोड़ा सा हमें चाहिए होगा ऑयल और तकरीबन मीडियम साइज की प्याज बारीक कटी हुई का हैफ होना चाहिए। बहुत ज़्यादा प्याज हम इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे। बारीक कटी हुई जिंजर और तकरीबन 2 क्लोव ऑफ गार्लिक, वो भी बारीक कटे हुए। 1 टमाटर बारीक कटी हुई और ये है टमाटो सॉस। ये डालने से थोड़ा सा कलर जो है आलू बैंगन का वो अच्छा आ जाता है। इसके अलावा मसालों में हम इस्तेमाल करेंगे नमक और क्रश पेपर, पिसा हुआ सूखा धनिया और तकरीबन लाल मिर्च। ये तमाम मसाले तकरीबन 1 टीस्पून इस्तेमाल होंगे और गार्निशिंग के लिए फ्रेश धनिया। तो एक बैंगन को हमने इस तरह छिलके समेत बारीक क्यूब्स में काट लेना है और दूसरे की स्किन उतार लेनी है और इसके भी बारीक क्यूब्स की शक्ल में हमने इसको काट लेना है इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से हमने इसके क्यूब्स काट लिए हैं और इसमें हमने जो है पानी इस वक्त ऐड कर देना है, क्योंकि पानी अगर ना डालें तो इनका कलर जो है वो डार्क हो जाता है बैंगन का। तो बेहतर ये है कि आप इसमें ठंडा पानी थोड़ा सा ऐड कर दें। और आलूओं को भी इस तरह से हमने पील करके इसकी स्किन और इसके क्यूब्स काट लेने हैं इस तरह से। और इसको भी हमने किसी बाउल में जब तक हम खाना बनाएंगे तो उतनी देर तक इसको भी ठंडे पानी में डाल के तो तब तक के लिए भिगो देंगे। तो सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में ऑयल डालकर तो प्याज को ब्राउन कर लेंगे। तो ये देखिए, प्याज इस तरह से लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो अब इस स्टेज में हम जिंजर गार्लिक और मसाले डालकर इसको चंद सेकंड के लिए पकाएंगे और साथ ही हमने इसमें पोटैटोज को ऐड कर देना है। और 2 सेकंड मसालों को पकाने के बाद साथ ही हमने इसमें पोटैटोज को ऐड करके और तकरीबन 2 मिनट के लिए इसको अच्छे तरीके से भून लें। तो ये देखिए, तकरीबन 2 मिनट आलूओं को भूनने के बाद ये देखिए ऑयल इसका इस तरह से अलग नज़र आने लग गया है। इस तरह ये है कि आलू जो है आपके जल्दी जो है वो गलेंगे नहीं, बल्कि इसकी शेप जो है इसी तरह रहेगी, पकाने के बाद टूटेगी नहीं। तो अब हम इस स्टेज पे टमाटर और ये टमाटो पेस्ट डाल के तो मज़ीद इसको इतना पकाएंगे टमाटर जो हैं वो गल जाएं। तकरीबन 2 से 3 मिनट इसको और पकाएंगे। तो ये देखें, तकरीबन 2-3 मिनट बनाने के बाद टमाटर हमारे इस तरह से अच्छे तरीके से गल गए हैं और ऑयल फिर से अलग से नज़र आने लग गया है। तो इस स्टेज पे अब हमने जो बैंगन काटे हुए थे वो इसमें इसके ऊपर डाल देने हैं। और बैंगन डालने के बाद तकरीबन आधा कप पानी हमने इसमें डालना है, ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि बैंगनों में से भी पानी निकलता है। और अब हमने कुकर बंद करके तो जब इसकी विसल तकरीबन इसकी विसल को बोलते हुए 2 से 3 मिनट हो जाए तो हमने चूल्हा बंद कर देना है। तो अब प्रेशर कुकर की विसल को बोलते हुए तकरीबन 3 मिनट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे हम चूल्हा बंद कर देंगे, लेकिन इसका ढक्कन जो है वो नहीं खोलेंगे अंटिल के पूरी जो है तरीके से प्रेशर इसका ख़त्म हो जाए। तो तकरीबन 5 से 8 मिनट इंतज़ार करने के बाद ये देखें प्रेशर जो है इसका ख़त्म हो गया है। अब हम इस स्टेज पे कुकर को खोल लेंगे और थोड़ी देर के लिए आप तकरीबन 2 मिनट के लिए चूल्हा आपने दोबारा से ऑन करना है
और ये देखिए, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और ये देखिए हमारे क्विक आलू बैंगन तैयार है। इसको आप गार्निश कर लें धनिये से और किसी डिश में इसको अब हम सर्व कर लेंगे। लेकिन इसको तकरीबन 2 मिनट के लिए आप पका लें ताकि जो है ये अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। सर्व कर लें। तो ये देखिए हमारे 5 मिनट में बहुत ही मज़ेदार आलू बैंगन तैयार है। और आप भी ज़रूर बनाएं और मुझे ज़रूर बताएं कि आपके कैसे बने। ये देखिए मैं आपको साथ साथ बता दूं कि ये देखिए कुकर में तकरीबन 3 मिनट बनाने के बाद आलू हमारे कितने अच्छे तरीके से गल गए हैं।